जी आज हम जा रहे हैं मरी की तरफ। ये देखें रोड के ऊपर अभी हम इस्लामाबाद के एरिए में एंटर हो चुके हैं। मज़ीद आपको साथ साथ जो है अपडेट देते जाएंगे। तो मौसम जैसे जैसे आगे जा रहे हैं मौसम चेंज हो रहा है। यहाँ पे तो गर्मी है, जैसे जैसे मरी की तरफ जाएंगे मौसम जो है ना ठंडा होता जा रहा है। तो आपको दिखाते हैं, साथ साथ चलते जाएँ। माशाल्लाह जी ये देखें अभी धुंध पड़ चुकी है, आहिस्ता आहिस्ता पहाड़ों में हम पहुँच गए हैं। तो साथ साथ आप रहें, हम आपको दिखाते जाते हैं। तस्वीर है बस हिसाब काबू आ गए साढ़े। ये सारा टाका काफी लो जी आज हम अब्बासी के घर रात रुके हैं और सुबह का मंजर देखें। ये इनके घर का व्यू है, नीचे फुल पहाड़ पहाड़ हैं, बड़ा प्यारा मौसम है। सामने जो आपको पहाड़ी नज़र आ रही है उसके ऊपर वो अलग ज़िला है, वो कश्मीर का एरिया आता है, हैदराबाद का सॉरी, और इस साइड पे मरी का एरिया है। तो ये जी दानी साहब लो जी खूबसूरत मनाजर। अभी हम यहाँ बैठ के नाश्ता करेंगे, नाश्ते के बाद फिर थोड़ा घूमेंगे, फिर उसके बाद वापसी की तरफ चलेंगे। यहाँ पे तकरीबन ठंड है और जैसे हम अपने शहर से चले थे वहाँ पे तो बड़ी गर्मी थी, लेकिन यहाँ माशाल्लाह मौसम बगैर पंखों के हम सोए हैं। लो जी अभी अब्बासी साहब नाश्ता तैयार करवा रहे हैं। तो उसके बाद नाश्ता करके थोड़ा नीचे जाएंगे, वॉकशॉप करेंगे, देखेंगे। ये जी इनका घर। लो जी अभी हम ज़रा नीचे जा रहे हैं मोटरसाइकिल पे, तो सफ़र देखते हैं नीचे क्या सीन है। लो जी अभी हम बैठ गए हैं चेयर लिफ्ट में। ये ऊपर से व्यू चेक करें, माशाल्लाह जी बहुत ही ज़बरदस्त है। नीचे पानी का ज़ोर है, ये रोड नीचे से ऊपर आता है, गाड़ी ऊपर आ सकती है। वाह जी वाह क्या बात है।
ये नीचे से रोड आ रहा है, ऊपर जाते हैं। Bom, gawa ka na sa dahil mari.